क्या आपका बच्चा खांस रहा है? क्या इस बार खांसी काफी लंबी चल गई? क्या हमें ओवर द काउंटर कफ सिरप दे देने चाहिए? बिल्कुल नहीं, आपको तुरंत अपने पीडियाट्रिशियन से मिलना चाहिए। बच्चों में सर्दी, जुकाम, बुखार के साथ प्रोलोंग्ड खांसी होना पर्टसिस या वूपिंग कफ का लक्षण हो सकता है। वूपिंग कफ बच्चों में एक काफी सीरियस संक्रामक बीमारी है जो कि छोटे बच्चों में जानलेवा भी हो सकती है। ये एक बैक्टीरिया बोर्डेटेला पर्टसिस के द्वारा होता है। टाइमली वैक्सीनेशंस के द्वारा और अगर टाइमली एंटीबायोटिक शुरू की जाए तो ये बीमारी हम अपने बच्चों में सीरियस होने से रोक सकते हैं। इस बारे में अधिक जानकारी के लिए YouTube पे वूपिंग कफ पे हमारी पूरी वीडियो जरूर देखें।